उल्लू अपनी गर्दन 270 डिग्री तक घुमा सकता है, लेकिन उसकी आंखें हिल नहीं सकती। ऊंट कई हफ्तों तक बिना पानी पिए जिंदा रह सकता है। उसकी कुबड़ में चर्बी पानी में बदल जाती है। हाथी दुनिया का अकेला जानवर है जो कभी कूद नहीं सकता। जिराफ की लंबी गर्दन में भी सिर्फ 7 हड्डियां होती हैं, बिल्कुल इंसान की तरह।